मध्य प्रदेश के सतना के ओसीहरा क्षेत्र में सोमवार शाम अचानक मौसम का मिजाज बदल गया। तेज हवाओं के साथ बारिश हुई और बेर के आकार के ओले गिरे। करीब 5 मिनट तक हुई ओलावृष्टि ने करही कला, पथरहटा और आसपास के गांव को अपनी चपेट में ले लिया। इससे गर्मी से राहत मिली, लेकिन किसानों की चिंता बढ़ गई। न्यू अप्सरा ज्वेलर्स 63 सालों से आपकी सेवा में समर्पित। हमारे यहाँ आपको मिलेगी हीरे, सोने, चांदी के आभूषणों की आकर्षक श्रृंखला। तो पता याद रखें, न्यू अप्सरा ज्वेलर्स, परकोटा तिराहा, सागर, मध्य प्रदेश। ओलों की तीव्रता कम समय के लिए रही, फिर भी जमीन पर सफेद परत जैसी स्थिति बन गई। इस अचानक हुए मौसम परिवर्तन से आम जनजीवन पर ज़्यादा असर नहीं पड़ा, लेकिन किसानों के लिए यह चिंता का विषय बन गया है। विशेष रूप से सब्जी और आम की फसलों को नुकसान पहुंचने की आशंका जताई जा रही है।